देख सकते हो मेरे पीछे एक कपल जुमार स्टार्ट कर रहे हैं, तो चलिए उनसे चलकर कुछ सवाल पूछते हैं। तो भाई साहब, क्या आप हमारे दर्शकों को बता सकते हैं कि चांद पे सबसे पहला कदम किसने रखा था? नीलम स्ट्रेंज ने। नीलम स्ट्रेंज? हाँ हाँ, बिल्कुल सही जवाब। और दूसरा कदम किसने रखा था? अरे भाई, पहला कदम जिसने रखा था, दूसरा कदम वही ना रखेगा, वो लंगड़ा आदमी थोड़ी ना होगा। आटो जैसा बात करते हैं। वैसे ये कौन है आपकी गर्लफ्रेंड? हमारे। तो आपने इसमें ऐसा क्या देखा जो आप इससे प्यार कर बैठे? सब कुछ देखने के लिए तो प्यार किए हैं।